Hello friends, welcome to Yogic and Modern Science. Friends, can you tell me, can you figure out what is the biggest secret of this universe? What is the mystery behind this whole universe? Can you figure out? Can you tell me? If you have any clue about the secret of this universe, you can comment in the comment box. Okay, I'll be waiting for your comments. I am taking this subject for the simple reason that just a few days before I was watching a small video clip on YouTube, and its title was The Biggest Secret of This Universe, and it was made by Sandeepmaheshwari ji, and I found it very I was just wondering about the title of the clip and the contents it had. Okay, so there was a lot of a big discrepancy between the content and the title. Content does not justify the title at all, to my mind, because what he was explaining was very, very simple things. He was explaining about being awareness at the three levels, at the body level, mind level, and the soul level. So he was talking about being awareness, and the title was, what is the biggest secret of this universe? Can you make a guess? What is the biggest secret? Okay. If you have any guess about it, okay, please comment on this, okay, so that it can be propagated further to other viewers. Now, this is, I find it, it does not speak and it does not feel good that title is something and content is something else. Okay, this is the betrayal, okay, on the part of the speaker, and it is betrayal to the viewers who are viewing this kind of movie clip. So I think at least content should be matching with the title, okay, and he should be explaining, and it should be saying something about the secret of the universe. Okay, one more question I have for you. The question is, what is mystery? What do you mean by mystery? What is secret? You see, secret or mystery is something which our intellect, our buddhi does not catch hold of. If something is not the subject for our intellect, it remains a mystery for us. And what is the instrument to catch hold of anything? We have only one instrument, the instrument of our sense organs, our eyes, nose, ears. These are sense organs. Okay, so these are the instruments, and our intellect, okay, mind with data, that is intellect. So our intellect or buddhi, which is known as buddhi, so buddhi and our sense organs are the only instrument to catch hold of things, to figure out things. But as far as the whole universe is concerned, right, it is very, very difficult. Not only difficult, it is almost impossible to figure out the secret of this whole universe, because the whole universe, the whole prakriti, okay, whatever is there in the prakriti, it is not the subject for the intellect. As simple as that. Now, I would like to address this issue from the yogic science point of view. What does yogic science tell about the biggest secret, or not biggest secret, the secrets of the universe? Okay. We always talk about the three eternal principles, the three eternal elements. As you all know, if you have watched our episodes previously, the three elements are the pure energy of consciousness. It is a mystery because it is not the subject of the intellect. It is not the subject of our buddhi. So mystery, it is a mystery. Okay, we cannot figure it out. We cannot reduce it to knowledge. So it is mystery. Now, this pure awareness, this pure
consciousness, it is acting on the primordial matter, which is Prakriti. The Prakriti is also, it is also not the subject for the intellect. It is, it cannot be known. It can never ever be known. It will always remain unknowable. So these two elements, and on the by combining these two elements, okay, there are other elements which are known as jivatmas. Okay, they are also produced. Okay, so these three eternal elements, which are eternal, which are already there, okay, that is jivatma, the whole prakriti, that is primordial matter, and the energy of consciousness. Only these three elements are eternal. No other elements are eternal. Everything is just changing, changing and changing and changing. Even this changing phenomenon, we cannot get hold of. We cannot figure out what is going to happen next moment. We never know it. Okay. So, to my mind, or from the yogic science point of view, everything is mystery. Everything is secret, apart from very, very, very few things, okay, which becomes, our buddhi or intellect and our sense organs can figure out or can see, right? Apart from this, okay, nothing is clear. Everything remains a mystery. Okay, so in that episode, Sandeep ji has never told us about any kind of mystery. He was just, you know, explaining, being aware, okay, at the body level, at the mind level, and at the soul level. Okay, so I thought, why not discuss about the secrets of this universe? And I think everything remains a secret, okay, be it the whole Prakriti and the consciousness, the energy of consciousness, and our jivatmas. Okay, we don't know ourselves. So not knowing ourselves means what? Okay, it is a mystery to us. And who are we? Okay, we are jivatmas, a bundle of jivatmas. In fact, everything is jivatmas. Okay, so it always remains a mystery. Okay, let alone the whole Prakriti. Okay, the whole Prakriti cannot be known. You see, these things cannot be known. These things cannot be reduced to knowledge. What is knowledge? Knowledge is just a memory, a bundle of memory, bundle of impressions. Okay, impressions are just dead experience, nothing else. Okay, and these dead experiences are just a dead weight on our personality. Right? So these things can be known, and whatever becomes known, okay, it in kind of it dies. Okay, it is a dead thing. Okay, तो योगिक साइंस के हिसाब से मैं शर्मा जी से इसको इस बात को रखना चाहूँगा इनके सामने कि जो बिगेस्ट सीक्रेट की हम बात करें, पूरे ब्रह्मांड का जो सीक्रेट है वो है क्या? क्योंकि लोग बहुत तरह की बातें करते हैं, कोई कहता है कि ये सीक्रेट है, ये सीक्रेट है, ठीक है, तो सीक्रेट क्या है? योगिक साइंस के आधार पर अगर हम देखते हैं तो ये जो लिखा हुआ है, जिस तरीके से उसमें आ रहा है कि भाई ब्रह्मांड का सबसे बड़ा सीक्रेट क्या है, तो ये सीक्रेट, ये चीज़ देखने में तो लिखने में अच्छे है और लोग अपने सोचते हैं कि हर आदमी जानना चाहेगा। उसके अंदर आपने जो चीज़ बताई है वो सिर्फ केवल मात्र जीवन यापन के लिए जीवन शैली है, उसके तरीके हैं। मगर अगर हम बिगेस्ट सीक्रेट की बात करें कि जो उसमें सबसे रहस्य जो है ब्रह्मांड का क्या है, तो मैं तो संदीप महेश्वरी जी से ये जानना चाहूँगा इस सीक्रेट के बारे में कि कृपया करके आप ब्रह्मांड का सीक्रेट ना बताएं। ब्रह्मांड तो छोड़ दें थोड़ी देर के लिए, आप एक पृथ्वी के सीक्रेट को आप बताएं। तो पृथ्वी के सीक्रेट को भी अगर आप नहीं छोड़ दें, कोई दिक्कत नहीं है, चलो आप ये सीक्रेट को बताएं कि मैं जैसे इस पृथ्वी पे एक भारत में रहता हूँ, दिल्ली में रहता हूँ, तो दिल्ली में मेरे साथ क्या घटना घटने वाली है, ये सीक्रेट, एक छोटा सा सीक्रेट है, बता दो कि भाई
कब हमारे संग क्या होगा, कब मेरी मौत आएगी, कब मेरा ये तो जानते ही हम हैं कि हम मरेंगे, ये भी जानते हैं कि हम कोई एक्सीडेंट से भी मर सकते हैं, तो कब एक्सीडेंट होएगा, किसकी गाड़ी के साथ होगा, वो जगह क्या होगी, ये बहुत छोटे सीक्रेट हैं जो हम प्राय जानते हैं, हमारी बुद्धि में जानते हैं, मन भी जानता है, सब जानता है। ये वाले सीक्रेट बता दो कि कब हमारे संग घटना घटेगी। ये चीज़ जो सीक्रेट की बात करते हैं ये ठीक नहीं है। अगर किसी चीज़ की आपको अनुभूति नहीं है उसके बारे में सीक्रेट आप बताना चाह रहे हैं, ये सीक्रेट आपका सही नहीं है। ये जो आपने समझाया वहाँ बच्चों को कि जहाँ बच्चे इस सीक्रेट को समझ करके और तालियां मारें और हंसी मजाक करें, तो ये एक रहस्य वाली चीज़ के ऊपर अगर आपके श्रोता उस पर हंस रहे हैं और आप मनोरंजन की बात कर रहे हैं, तो आप ये मनोरंजन तक ठीक है, बढ़िया है, अच्छी बात है, मुझे अच्छी बात है, संसार नाना प्रकार है, एक प्रकार आप भी हैं और एक प्रकार आपके शिष्य भी हैं, ये बात समझ में आती है, मगर हम इससे विरोध नहीं कर रहे हैं, मगर हम ये कहना चाह रहे हैं कि जो बोल रहे हैं वही आप उसमें लिखिए, ये अच्छा रहेगा आपके लिए, नहीं तो जब लोगों को ये बात पता चलेगी कि आप कहते कुछ और हैं और लिखते कुछ और हैं, तो एक समय में आपकी जो स्थिति कैसी होगी वो उस वक़्त आप देखो, वो उसे हमें कोई लेना देना नहीं है, मगर ये चीज़ है कि मुझे दुख होता है इस बात का, मुझे दुख होता है चाहे किसी को या ना हो, मुझे दुख इस बात का है कि आपने इस तरीके की ब्रह्मांड की एक रहस्य को उजागर किया है जिस ब्रह्मांड को आप जानते ही नहीं हैं कि ब्रह्मांड के अंदर क्या क्या है, क्या क्या चीज़ें हैं, क्या नहीं है, क्या सीक्रेट जानते हैं, क्या सीक्रेट किस सीक्रेट की आप बात कर रहे हैं, ब्रह्मांड के अंदर ये ब्रह्मांड में है या नहीं है, और है तो फिर ये कहाँ पे है, क्या चलता है या रुका हुआ है, या अंदर की सब जो जीवात्माएं वगैरह हैं ये चलती हैं या बाहर भी इसके कुछ चलता है, ये सीक्रेट कैसे कह सकते हो आप, ये सीक्रेट ऐसे ठीक नहीं सीक्रेट है। किसी आध्यात्मिक पुरुष के सामने अगर आप पड़ गए तो आपका ये सारा सीक्रेट जो है ना धराशायी उस वक्त हो जाएगा, तो सीक्रेट आप सीक्रेट इस तरीके का मत करो, आप जो है मनोरंजन की बात करो कि मनोरंजन क्या है, जीवन शैली क्या है, जीवन यापन क्या है, आपकी इच्छाएं क्या है, आपकी जरूरतें पूरी कैसे होती हैं आपकी, ये सब चीज़ें अच्छी लगती हैं, ये ठीक है, अच्छा है कि हर आदमी आगे की ओर बढ़ना चाहे। बच्चे को पालते हैं, जीव जीव को ही पालता है, जीव जीव को ही मार के खाता है, बताओ सीक्रेट, इस सीक्रेट को थोड़ा समझाओ कि एक जीव है, हम खुद जीव हैं और जीवों हम एक केंद्रित कैसे होते हैं, फिर ये समूह कैसे बना, हमारा एक शरीर जीवों का, आपका भी तो संदीप जी का भी तो एक समूह है 5 फुट का, आप इसका सीक्रेट मुझे बता दीजिए। अगर संदीप जी अपने 5 फुट का सीक्रेट नहीं बता पाते तो ब्रह्मांड का सीक्रेट बताने के लिए आप अधिकारी नहीं हैं, ये आप गलत हैं अपनी जगह पर। आप अपने 5 फुट का सीक्रेट बता दीजिए, आपका एक्सीडेंट कब होएगा या आपकी मृत्यु कब होगी और कैसे होगी, सीक्रेट थोड़ा बता दीजिए। और अब ये बहुत बड़ी एक समस्या बन चुकी है कि YouTube में जो भी वीडियोस आ रहे हैं, ठीक है, खासकर आध्यात्मिक वीडियोस, तो काफ़ी वीडियोस में ये पाया गया कि कंटेंट कुछ और है, टाइटल कुछ और है, टाइटल बहुत बड़ा कर दिया कि बिगेस्ट सीक्रेट ऑफ द यूनिवर्स, जैसे कि कोई सीक्रेट हमें बताने वाला है, और जब हम उसको खोल के देखते हैं कंटेंट कुछ और निकलता है, बातें कुछ और होती है, बातें बहुत साधारण स्तर पर की होती हैं, एक मनोरंजन वाली बात होती है, हो सकता है कुछ यूजफुल हो बच्चों के लिए या लोगों के लिए, यूजफुल होती भी है, होती हैं यूजफुल, ऐसी बात नहीं है, ठीक है, मगर इसको टाइटल के साथ एक न्याय होना चाहिए, एक जस्टिफिकेशन होना चाहिए, आपका कंटेंट टाइटल के साथ मैच करना चाहिए जी। तो जब ये बता रहे हैं बिगेस्ट सीक्रेट ऑफ यूनिवर्स, मैं तो कहता हूँ हर चीज़ सीक्रेट है, हम कुछ बुद्धिगत ज्ञान से और इंद्रियगत ज्ञान से हम कुछ चीज़ों को जान पाते हैं, और उसको जानना भी नहीं कह सकते कि किसी चीज़ों की प्रति छाया बनती है ना, और हम उसको अपने तरीके से इंटरप्रेट करते हैं, उसको जीते हैं और सारी चीज़ें चलती हैं, ठीक है, संबंध और संस्कार किया, तो सिर्फ संबंध और संस्कार ही थोड़े स्पष्ट होते हैं, थोड़े, क्योंकि संबंध संस्कार तो पूरी प्रकृति में है, हाँ, बिल्कुल, ठीक है ना, और आपके अपने संबंध संस्कार है उसको भी, जो जितना आप चेतन हो, जो आगे ऊपर से, ठीक है, उतना आप जानते हो, आपके अचेतन में पता नहीं कितनी सारी चीजें भरी पड़ी हैं, अवचेतन में, चेतन में बहुत सारी चीजें, ये रहस्य है, ये सारा रहस्य है इसको, तो मैं तो कहता हूँ हर चीज ही रहस्य है, कुछ चीजों को छोड़ के वो भी रहस्य ही होगी, हम तो अपनी चीजें लगाते रहते हैं कि ये मोबाइल है, मोबाइल इलेक्ट्रिसिटी से चल रही है और इसमें ये हो रहा है और ये हो रहा है,
हो सकता पता नहीं कितनी और चीजें हो रही हैं, हमें नहीं पता, नहीं ठीक है, पता नहीं चलता। तो हम पता होने को सोचते हैं कि ये रहस्य खुल गया, ऐसा नहीं होता। पता होने का मतलब ये नहीं है कि रहस्य खुल गया, और रहस्य खुल नहीं सकता, हर चीज रहस्य है। सबसे बड़ा रहस्य खुल नहीं सकता, नहीं खुल सकता रहस्य, क्योंकि नेचर ही नहीं कि रहस्य खुल जाए, यानी कि बहुत डिफिकल्ट है, नहीं नेचर ही नहीं है इसका कि रहस्य खुल जाए, बस ये इसमें कुछ और नहीं कह सकते इसके आगे। प्रत्यक्ष जो चीज हो जाती है वो हमें पता चल जाती है बस, तो हम उसको जान लेते हैं, तो भी उसके आधार पर कुछ पूर्व अनुमान लगा लेते हैं, कुछ हमारे ये लगाते हैं, अरे भाई जो रहस्य जानते हैं, जो मौसम विभाग के हैं वही मौसम नहीं ठीक से बता पा रहे हैं, और उस जानने को हम बहुत बड़ी चीज मानते हैं। जानना कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है, पता नहीं कितने लोग जान जान के चले गए, कुछ हुआ नहीं। रहस्य वो आदमी बता सकता है कि जो आदमी अनुभूति में हो कि भाई ठीक है, ये तीन आपके जो सिद्धांत हैं, इन तीनों सिद्धांतों को हम जानते हैं, ये तीनों सिद्धांत के अलावा और इस ब्रह्मांड में कुछ नहीं है, यही रहस्य बता दो। बहुत बड़ा रहस्य कि ये ब्रह्मांड पूरा कंप्लीट इतना बड़ा ब्रह्मांड है, मगर ये रहस्य उसके अलावा, उसके एक पीस के अलावा इस ब्रह्मांड में दूसरे अणु नहीं हैं, मगर दूसरे इतने अणु हैं कि आपके सारे कंप्यूटर सारे फेल हो जाएंगे, सारी उम्रें आपकी निकल जाएगी, पता नहीं किन की निकल गई, आप ये अणुओं की आप कैलकुलेशन नहीं बता सकते। तो इतने सारे अणु उसके अंदर भरे पड़े हैं, तो इतने सारे अंडाकार चीज़ें भरी पड़ी हैं, तो एक अंडे के अंदर में वो नहीं बता पाओगे, तो आप ब्रह्मांड के रहस्य को क्या बताओगे। ये बहुत गहरा विषय है, और इस पर चर्चा करना भी ठीक नहीं है, क्योंकि ये सभी की समझ से बाहर जाता है। अगर आपको सही ब्रह्मांड का रहस्य, आपको रहस्य पता चल जाए, तो एपिसोड देखने के बाद कृपया आप अपने जो कमेंट्स वगैरह हैं वो दे करके बताएं कि और क्या हो सकता ब्रह्मांड का रहस्य। तो जिस तरीके से महेश्वरी जी ने लिखा है, तो उस तरीके से आप थोड़ा देख के बताएं। ओके, ठीक है, धन्यवाद दोस्तों।